हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ होम रेमेडी। सिर्फ 2 चीज़ के उपयोग से किसी भी प्रकार की कैसी भी खांसी हो उसमें ये बहुत ही असरदार नुस्खा है। बड़ों को, बच्चों को, बूढ़ों को, किसी को भी कैसी खांसी हो ये उसमें बहुत जल्द असर दिखाता है ये नुस्खा। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बाज़ार से मिलने वाले केमिकल हमारी बॉडी में साइड इफ़ेक्ट कर देते हैं, इसलिए जितना हो सके बाहर के केमिकल का यूज़ ना करें। ये घरेलू नुस्खा आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। इस नुस्खे को चलिए आगे हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक कटोरी लेंगे, बिल्कुल क्लीन। इस कटोरी में हम 1 चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। ये मैंने 1 चम्मच हल्दी पाउडर लिया है। फिर इसमें हम डालेंगे 1 से 1.5 चम्मच हनी। 1 से 1.5 चम्मच हनी डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिलाएंगे। इसमें हनी डालने के बाद अच्छे से मिलाना है और मिलाने के बाद अगर बड़ों को खांसी है तो आधी चम्मच का सेवन करें। अगर बच्चों को खांसी है तो आधी चम्मच से भी आधी चम्मच, बिल्कुल चम्मच की नोक पर रखकर इसका इस्तेमाल करना है। 1 साल से नीचे के बच्चों को इसे नहीं देना है। 1 साल से ऊपर के बच्चों को इसे आप दे सकते हो। अगर मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा।